तो हेलो गाइस, मोडिफिकेशन वर्ल्ड में आपका स्वागत है। तो आपके लिए ले आए हैं S2R रेप्लिका बाइक और किट्स। ये देखो चालू हो गया DRL। ये आपको दिखाता हूँ मैं। ये हमारा सेल्फ चालू हो गया और ये एक्सीलेटर देने में फुल टोटल आता है इधर। ये देखो, ये देखो। तो परचेज करने के लिए आप व्हाट्सएप कर सकते हो दिए गए नंबर पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय।